हेलो नमस्कार साथियों, मैं मदीना मोबाइल इटादा से। तो आज मदीना मोबाइल एक बहुत ही सर्दियों के अच्छे आइटम लेकर आए हैं, जो कि गर्म पानी करने के लिए गीजर बहुत ही शानदार। अगर आपको गीजर अच्छा चाहिए, अच्छी क्वालिटी का चाहिए तो मदीना मोबाइल में उपलब्ध है। इसके साथ आपको पानी गर्म करने के लिए रोड भी उपलब्ध है और उसके साथ गर्म, जो कि बहुत अच्छी क्वालिटी के साथ, गारंटी के साथ मिलने वाला है। और उसके साथ आप गर्म पानी करने के लिए इटली जो भी मदीना मोबाइल में उपलब्ध है। आप मदीना मोबाइल आइए, आसान किस्तों के साथ भी खरीद सकते हैं। एक बार मदीना मोबाइल आइए, सेवा का मौका दे। जो आपकी सर्दियों के मौसम में बहुत अच्छे आइटम मिलने वाले हैं, वो भी गारंटी के साथ। आप अपने आइटम मोबाइल भी खरीद सकते हो जीरो डाउन पेमेंट के साथ, बहुत शानदार क्वालिटी के साथ। हर आइटम आपको मदीना मोबाइल में उपलब्ध है। आप मदीना मोबाइल आइए, एक बार सेवा का मौका दे। शुक्रिया।